अच्छा हूँ वीवर्स, वीवर्स में हमारे चले आप लोगों से क्लिप बना के और शेयर करें। ये देखें वीवर्स, आज मैंने इसको बूटा डाला है, यानी कि हफ्ते बाद डाला है। अभी वही मैं बात को रिपीट करूँगा कि मैं इनको कोई चीज़ भी देता हूँ वीवर्स, हफ्ते में एक दफ़ा इनको यूज़ करवाता हूँ। मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, देखें माशाल्लाह आपको क्लियर नज़र आएगा। दरअसल वीवर्स, गेज में जो मैं प्रॉपर्ली रखता हूँ ना पूरे साल, माशाल्लाह दाना, कैल्शियम से मिल जाए, और ये पानी। गर्मी में पता है आपको, ये पानी की नालियाँ खुली दें ताकि बर्फ़ ना आए भी, और इसमें पानी भी ठंडा रहे। प्लास्टिक के उसमें पोट वगैरह बर्तन में ना देना। तो पूरा हफ्ता हो गया है, हफ्ता इससे भी ज़्यादा हो गया है। तो दरअसल वीवर्स, अगर हम रोज़ रोज़ इनको कोई भी चीज़ डालेंगे ना, तो बर्फ़ इतने शौक से खाएगा भी नहीं। अभी हम इनको बदल बदल के देते हैं, कभी बूटा दे दिया, कभी लूसन दे दिया। बहरहाल लूसन की क्वांटिटी गर्म है तो कम डालना। ये याद रखना कि देखें गर्मी है ना, तो ज़्यादा ये ना तो मोशन लगी है, बस एक्सपायर ना हो जाए, अल्लाह ना करे। बाकी इनको ठंडी चीज़ें दें, खीरा हो गया, उसके बाद अपना अल्लाह आपका भला करे सलाद का पत्ता हो गया, घिया हो गया, कद्दू, मतलब ठंडी चीज़ें जो इंसान खाते हैं वही चीज़ ये खाते हैं ना लगन से, तो ये भी जानदार हैं। और पानी में भी आप इनको ठंडी चीज़ें दे सकते हो, रस हो गया, नींबू का रस हो गया। बाकी वो नीम के पत्ते एक मेरे फ्रेंड्स ने बताए थे, पर वो तक अभी तक मैंने अमल नहीं किया। तो अब नीम के पत्ते ढूंढूंगा, उन्हें तोड़ के लाऊंगा, पानी में डालूंगी, गर्मी अभी भी बहुत है ना। तो उन्होंने ये मुझे मशवरा दिया था, इससे पानी भी आपका ठंडा रहेगा और नीम के पत्ते ये अपना खेलेंगे भी, खाएंगे पिएंगे, कोई इनको नुकसान नहीं था, बल्कि अच्छा इनकी ख्वाहिश वगैरह भी दूर है। जिनके परों में अल्लाह के तो हो जाते हैं जुएँ वगैरह, ये अभी तो है नहीं माशाल्लाह। तो ये वहाँ होते हैं व्यूअर जहाँ धूप ना हो, जिस शेड में माशाल्लाह धूप आती है ना, तो अल्लाह के उनसे उधर बीमारियाँ भी कमी होती है। क्यों आपको पता है, कुदरती नेचुरल धूप है, तो इंसानों के लिए भी ज़रूरी है, बर्ड्स वगैरह के लिए भी ना। तो मेरा शेड्यूल यही है बर्ड्स का कि वीकली में एक दफ़ा देता हूँ, हफ्ते में एक दफ़ा कोई चीज़ भी दूँ, उबले हुए राइस हो गए। बस एक चीज़ इनकी और शेयर आपसे करनी है, इनका एक और अपना फो फूड है। इससे पहले मैं इनको यूज़ करवाता था, तो इंशाल्लाह वो भी लाऊंगा बना के, फिर आपसे शेयर करेंगे भाई उसमें मैं क्या क्या चीज़ें ऐड कर रहा हूँ, तो कैसे बर्ड्स को देना है, क्या करना है क्या नहीं, वो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जब बनाऊँगा ना, फिर आपसे सारा शेयर करूँगा कि भाई इसमें कितने आइटम डालने हैं, कितनी देर इसको भिगोना है, क्या करना है, सारा मतलब एक डिटेल में वीडियो बन जाएगी ना अलग से उस टॉपिक पे, तो आपको समझ भी आ जाएगी। तो अभी आधी वीडियो मैं इसकी बनाऊँ तो आधी वीडियो उसकी, तो फिर आपको ना बात की व्यूअर समझ नहीं आएगी। तो मैंने आज इनको बूटा डाला था, मतलब चले खाएँ ताकि थोड़ा यार इनकी हेल्थ वेल्थ भी अच्छी हो। अच्छा व्यूअर, माशाल्लाह अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है, कुछ पेड़ मटकी में जाना शुरू हो गए हैं। वो देखें, जैसे हमारी सामने बैठी है ना, ये वो देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, जी के अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है, मेहनत कर रहे हैं। और व्यूअर बस ये सारा क्रेडिट माशाल्लाह ये मेरे माँ बाप और फैमिली को जाता है, जिन्होंने माशाल्लाह ये सेटअप मुझे बना के दिया है। तो सेटअप का आपने देखा हुआ पूरा एक व्यू देखा हुआ है माशाल्लाह, किस तरीके से मैं सेटअप को लेकर चल रहा हूँ, किस तरीके से मैंने बनवाया ना। तो गर्मी तो व्यूअर्स अभी भी बहुत है, पर ये कि अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है कि मैंने वेंटिलेशन रखी है। तो इससे ये कि माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से बर्ड्स भी एक्सपायर नहीं होते, कम होते हैं, हम केयर ही कर सकते हैं, बाकी ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। और दूसरा ये कि ब्रीड भी मेरे पास गर्मियों में भी सही आती है। अब लोग गर्मियों में, ओ माशाल्लाह सारे उड़ गए, देखेंगे ये खुद ही उड़े, मैंने तो इनको नहीं उड़ाया। तो अच्छा वाला बूटा खा रहे थे, एक दो नीचे बैठे हैं, अभी देखने दोबारा आ जाएंगे, इनको उड़ते हुए आपको दिखाऊंगे। देखें माशाल्लाह सारे उड़ गए, और माशाल्लाह माशाल्लाह का बड़ा एहसान है, सारे हेल्दी और एक्टिव हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो इसी तरीके से व्यूअर अपने भी सेटअप को लेके चलें, इनकी डाइट प्लान अच्छी रखें, सीड मीस, कैल्शियम और समुद्री जाग लाजमी रखें व्यूअर। कल भी मुझे एक दोस्त यार उधर मिला, पीछे गए, मतलब इलाके का थोड़ा नॉर्मल बच्चे की एज का, यानी कि 17 से 18 साल का आप लगा लें, 15 साल का, तो दोस्त आ रही है। तो उसने बोला नहीं मैं सिर्फ तोतों को दाना पानी देता हूँ, मेरे तोते एग लेन कर रहे हैं, बच्चे नहीं निकाल रहे, फेंक रहे। मैंने नहीं यार, इनका और चीज़ें भी बहुत होती है भाई डाइट प्लान में। आप जाए, हमारी डबल ए बर्ड्स के नाम से चैनल है, आप उसका विजिट करें, देखें भाई मैं किस तरीके से लेकर चल रहा हूँ, उस तरीके से फॉलो कर लो। तो हफ्ते में मैं इनको कैसे लेकर चल रहा हूँ, कभी मैं क्या दे रहा हूँ, कभी मैं क्या दे रहा हूँ। बाकी यूट्यूब पे बेस्ट का आशा चैनल है इन्फॉर्मेशन वाले, आप उनका देख लो, आप कोई भी सर्च करें। देखें जब से टच मोबाइल आया बहुत बेनिफिट हो गया। और व्यूअर जब हम लोग, जिस टाइम से हम लोग ये बर्ड सर्विस पे टच मोबाइल नहीं थे, PTSL थे या PCO थे, तो अभी इसमें बहुत अच्छे माशाल्लाह टच मोबाइल से बहुत इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो माशाल्लाह बहुत वो एक्सपीरियंस वाले बंदे जिन्होंने चैनल बनाए हुए हैं, तो उनसे आप मालूमात करें। तो हम भी देखें यूँ ही सीखते हैं, पर ये कि हमारे तो टाइप सही साहब जुनेट बर्ड्स वाले हैं, और भी माशाल्लाह सीनियर है, हमारी इस्लामाबाद की बहुत बड़ी मैडम है, वो भी जिनसे हम रास्ते में रहते हैं, वो दरअसल बहुत प्रोफेशनल बंदे हैं बस। क्यों, जो हमारी इस्लामाबाद की मैडम है वो तो पूरे वर्ल्ड में, उनको पूरा वर्ल्ड जानता है।
तो बहुत अच्छी मैडम माशा बहुत प्रोफेशनल है, उनसे हमें बहुत अच्छी गाइडेंस मिलती है। उसके अलावा कराची में जुनैद बट वाले टाइप से साहब है वो हो गए, और उसके अलावा भी बेताशा आप जिस मर्ज़ी को फॉलो करें, वो भी तो आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप किसको फॉलो कर रहे हैं, किसको फॉलो नहीं करेंगे। और कोशिश करें कि एक ही बंदे को फॉलो करें ना, वो बेहतर रहेगा, ताकि आपको पता चल गया वो अपने सेटअप में क्या डाइट प्लान लेके चल रहा है, मतलब वो बर्ड्स को कैसे लेके चल रहा है, आज इसने बर्ड्स को क्या दिया, कल क्या दिया, परसों क्या दिया, इसी के बदल बदल के देते ना। बस खाता भी शौक से, और अलहमदिल्ला उसकी फिर हेल्थ और सेहत भी सही रहती है माशाल्लाह। अब एक ही चीज़ उनको डेली दे देंगे तो बस बेकार हो जाएगा ना, वो अल्लाह ना करे ब्रीड भी मुश्किल करेगा, एक्सपायर ना हो, बीमार ना हो। तो जैसे हम इंसान हैं अलहमदिल्ला, हम भी बदल बदल के चीज़ें खाते रहते हैं व्यूवर्स, कभी कोई चीज़ कभी कोई चीज़, एक चीज़ तो हम भी नहीं खाते। ये देखिए व्यूवर्स, उसको गर्मी में बैठने का शौक है, वैसे तो छाँव है फ्लेक्सी, ये दो ही ऊपर हैं, इनको ज़्यादा गर्मी लग रही है, हवा खा रहे हैं, बाकी तो माशाल्लाह नीचे हैं सारे। मैं चले यार, अभी पहले तो मैं इनको जब कोई चीज़ भी व्यूवर डालता था ना, तो करीब आके खाते नहीं थे, डरते थे। अब माशाल्लाह इनको महीना होने आ रहा है कि अभी मुझसे रिलैक्स हो गए, अपने मालिक को पहचानते हैं, तो मैंने चले यार फिर वीडियो भी इसी हिसाब से बनाएं। अब ये इसमें माशाल्लाह आपको सारे हेल्थ इनकी कलर वाला देखें माशाल्लाह, लगम से अल्लाह की कुदरत सुभान अल्लाह के कलर देखें, आप साइज़ देखें माशाल्लाह, एक्टिव ही देखें। तो ये चीज़ दिखानी होती है वीडियो में, ताकि आपको पता चले यार कि फलाना शेड वाला ये कर रहा है, तो मैं भी ये कुछ से मेरे बर्ड्स ना अल्लाह उनसे प्रॉपर सेहतमंद रहेंगे इंशाल्लाह, और ब्रीड भी अच्छी करेंगे। तो गर्मियों में भी मैं ये मटकियाँ वगैरह नहीं उतारता। अक्सर सेटअप वाले बोलते हैं गर्मी बहुत है, हमने मटकियाँ उतार दी, ब्रीड लेना छोड़ दी, बर्ड्स को रेस्ट दे दिया, पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी ऐसा नहीं किया। मैं काफ़ी टाइम से बजी पिंच पे काम कर रहा हूँ, अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है कि मैंने बर्ड्स के सेटअप की आवाज़ में माहौल ही ऐसा रखा है कि मुझे मटकियाँ उतारने की ज़रूरत ही नहीं है इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह अभी ये महीना हुआ है बर्ड्स लाया हूँ, तो अभी देखेंगे मटकी में जाने शुरू हो गए, तो इनकी जो प्रोग्रेस वगैरह आएगी, एग लेन होंगे, वो भी आपसे शेयर करूँगा। ये देखेंगे बस, अब यानी कि जो जो पेड़ लगने वाले हैं, लग रहे हैं माशाल्लाह, वो मटकी अपनी चूज़ कर रहे हैं, और मटकी अपने शेड में ज़्यादा ही लगाएं, जितने पेड़ हो उनसे ज़्यादा लगाएं, ताकि क्योंकि मटकी अपने हिसाब से चॉइस कर सकेगी। बस मटकियाँ कम होती है ना, फिर इनका फटा होता है, खून खून हो जाते हैं लड़ाई झगड़े होते हैं इनके। ये देखिए, और माशाल्लाह कोई बस नहीं हाक रहा, अल्लाह का बड़ा एहसान है, जाली के पास बैठ के हवा खा रहा है। मतलब जिसको ज़्यादा गर्मी लगती है बिल्कुल करीब आ जाता है, जिसको ज़्यादा हवा की ज़रूरत है भी बस, बाकी जिनको कम हवा चाहिए मतलब नॉर्मल वो इधर बीच में स्टिक पे बैठे हुए हैं। हवा तो प्रॉब्लम उनको भी जालियों से आ रही है, बस उसको ज़्यादा गर्मी लग रही होगी। और जिनको ज़्यादा हवा चाहिए वो यहाँ ये 3rd फ्लोर पे हमारे ये ओपन एरिया का लॉन्च दिया हुआ है, लॉन्च में भी हवा खा रहे हैं, सारी फैसिलिटी माशाल्लाह जी अल्लाह को उनसे। मेरे से व्यूअर्स कैमरा आराम से घुमा रहा हूँ, ये देखें इनके भी फड्डे शुरू हो गए भाई, इतनी मटकियाँ लगाई हैं फिर भी आप देखें व्यूअर्स इनके फड्डे। ऐसे ऐसे जाओ ना यार, अब बोलेंगे एक ही मटकी में जाना है, अक्सर बज्जी का यही होता है भाई। इतनी मटकियाँ मैंने किस लिए लगाई, अपने लिए तो नहीं लगाई। अब माशाल्लाह देखें अब सबको उसी में जाना होगा। अबे भाई इतनी मटकियाँ किसी और में चॉइस हो, ये खैर बर्ड्स की फितरत है, अल्लाह ताला ने बर्ड्स की फितरत रखी है भाई, ठीक है बस। तो अब ये बस दाना और ये बूटा वूटा खा लें, आपसे शेयर करना था, मैंने चलें यार ये भी शेयर करें, देखो बूटा कैसे खा रहे हैं माशाल्लाह, इनको डालें, इससे इनकी हेल्थ अच्छी होती है। और व्यूअर्स कोई चीज़ भी डालें ना, क्वांटिटी ज़्यादा ना रखें, बस ये मैं आपको बता रहा हूँ, कोई चीज़ भी डालें जो आपका दिल करे, आप किसी भी बात को फॉलो करें। देखें हैवी डोज नुकसान देती है, हैवी डोज होगी, हैवी डाइट होगी, मेडिसिन भी हैवी ना दें, कम क्वांटिटी में, अगर मेडिसिन आई दें तो अच्छा, डाइट प्लान भी दें कम क्वांटिटी में। अब देखें मेरे पास माशाल्लाह मेरे ख्याल में 20 से 22 पेड़ हैं, अंदाज़न 21 से आया था मैं, तो उनके लिए देखें 1 किलो बूटा बहुत है। मैं उनको तोड़ के रखा हूँ, जब भी ये बूटा ना आप इनको तोड़ के रखें ताकि ईजीली अपनी चूँचों से खा लें। इनको साबुत साबुत रख देते ना तो इनको थोड़ा अपने खाने में मसला होता है। अब मैं 2 पीस करके रखता हूँ, तो ये जिस जगह से टूटा होता है ना उधर से मुँह मार मार के खुद ही अपना गैप बना लेते, खाते पीते रहते हैं। तो ये देखिए ये छोटे छोटे टिप्स जो है ना आप करेंगे तो इंशाल्लाह बर्ड्स खाएगा भी आपका, और आपके सामने खा भी रहे माशाल्लाह। ठीक है जी, बस चैनल को